How to enable remote control? You can see now. Just browser type your printer IP address, especially for Xerox scan machine. Now I try. This is for Xerox machine B7030 model. How to enable remote control on your desktop in case display damage on printer, no display empty or damage, or blank screen on the display in the printer. So you can enable request session, click on that. After that, wait, it will open one page. So here you can see it is loading, take 1 or 2 3 minutes. My dear friends, this is the remote control enable. See, request sent. After that, it will appear like same display panel on printer. Like you can see, you can hear a copy, scan to, and job, device, every information here appears same like the printer side. So device, you click here, you can see the drum usage, printer status. You want to change the tray settings, usages, page, how many given print, and supply like cartridge, how many is there, fuser kit, also everything information you can get. If you like my video, please subscribe Robert News channel. यू कैन सी हेयर। हेलो दोस्तों, अभी मैं बता रहा हूँ जेरॉक्स B370। इन केस आपका प्रिंटर पैनल पे डिस्प्ले नहीं आता है, डिस्प्ले डैमेज है और एम्प्टी है, ब्लैंक स्क्रीन है और वाइट भी है, तो आपको ऐसा यूज़ कर सकते हैं। आपका दूसरा कंप्यूटर में जाके कंप्यूटर का IP एड्रेस डालने का, उसके बाद रिमोट कंट्रोल एनेबल करने का। जब उसके बाद रिक्वेस्ट सेशन आएगा, सब कुछ इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। इसको बोलते हैं रिमोट कंट्रोल। इन केस आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो रॉबर्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर भी कीजिए। इन केस आपको कुछ भी जानकारी चाहिए, कैटरेज पार्ट क्या है, ड्रम फ्यूज़र किट क्या चाहिए, सब कुछ मैं आप मेरा चैनल में आपको सपोर्ट करूँगा। देख लीजिए, नोटिफिकेशन भी है। ये है सब रिमोट कंट्रोल का ऑप्शन है मेरा PC पे। इसमें प्रिंटर के पास टच स्क्रीन है, वो ख़राब हुआ तो आपको ऐसा इनेबल करने का ऑप्शन है। दोस्तों इजी है, देख लीजिए। एडमिन पासवर्ड है, सब कुछ डाला है। उसके बाद एडमिन का लाइक नेटवर्क सेटिंग करने का, स्कैनिंग सेटिंग करने का, सब कुछ आप कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो रॉबर्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये है रिमोट स्टेशन बोलते हैं इसको। कॉपी, स्कैन, सब कुछ आप इधर कर सकते हैं। अपना कंप्यूटर में बैठ के प्रिंटर को एक्सेस कर सकते हैं। ये कैनन और जेरॉक्स मशीन में है। पहले मैंने इसको जेरॉक्स में ट्राई किया है, आप देख सकते हैं। क्योंकि आपका LCD प्रिंटर का ख़राब हुआ तो वाइट और ब्लैक है तो आएगा, तो आपको ऐसा करना पड़ेगा। वेरी सिंपल है दोस्तों, सब्सक्राइब करना मत भूलिए रॉबर्ट न्यूज़ चैनल को। ऐसे टेक्निकल नॉलेज मेरा चैनल में आपको मिलता रहेगा। हार्डवेयर या नेटवर्किंग या प्रिंटर, स्कैनर, क्या चाहिए देख लीजिए। रिमोट कंट्रोल पैनल एनेबल करने का आपका मोबाइल या डेस्कटॉप या लैपटॉप में कर सकते हैं। वेरी सिंपल दोस्तों, किसी को टेंशन करने का ज़रूरत नहीं। इनकेस कुछ भी हार्डवेयर रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है आपका कंप्यूटर में, मेरे को मैसेज कीजिए, मैं आपको गाइड करूँगा। स्पेशली सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप ये वीडियो देखने के बाद आपका सपोर्ट मेरा चैनल को चाहिए दोस्तों।